हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। बर्ड्स वैरायटी देखिए आप, बहुत सुंदर बर्ड्स आए हुए हैं अभी स्टॉक में। देखिए लव बर्ड्स हैं, अफ्रीकन पैरट्स, ब्यूटीफुल बर्ड्स। कलर्स देखिए उसका, ब्यूटीफुल कलर्स, येलो एंड ग्रीन। एंड देन बंगाल स्पिंचर्स बहुत ब्यूटीफुल रहते हैं, ग्रुप में रहते हैं, बहुत सुंदर रहते हैं। काकाडेल्स का भी स्टॉक है, काकाडेल का भी स्टॉक, बहुत सुंदर सुंदर स्टॉक, एक्टिव बर्ड्स है, एकदम फ्रेश स्टॉक है। और ये लव बर्ड्स का भी और स्टॉक है एक्स्ट्रा। ये काकड़ियल का भी ज़्यादा नीचे रखा हुआ था। बहुत सुंदर बर्ड्स आए हुए हैं अभी। फिशेस में सारे एग्जॉटिक फिशेस हैं अभी। देखिए ऑस्कर्स, इंपोर्टेड ऑस्कर्स देख सकते हैं। कलर्स हैं, पैरट्स है, पैरट का भी बहुत सुंदर कलर्स है अभी। साइज़ भी बहुत अच्छा साइज़ है, देखिए आपका साइज़ बहुत सुंदर साइज़ है। और पूरे एक्टिव फिशेस है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नियॉन नियॉन देखिएगा, प्लांटेड एक्वेरियम के लिए नंबर बेस्ट है एकदम। नॉर्मली प्लांटेड एक्वेरियम के लिए लेके जाते हैं, बहुत सुंदर फिश रहता है। फ्रेंड्स होप आपको ये देखिएगा, रेड टेल, ये रेड टेल शार्क है, इसे अरेबियन शार्क बोलते हैं। रेड टेल नहीं है, अरेबियन शार्क है एक्चुअली। ये देखिएगा अरोwana है, अरोwana का स्टॉक भी आया हुआ है। 9 से 10 इंच का होगा, मे बी 10 इंच तक तो है, 9 इंच तक आएगा, नहीं 10 इंच नहीं आएगा। पिराना का देखिएगा, पिराना का बहुत सुंदर आया हुआ है, रेड गोल्ड है, छोटे साइज के रेड गोल्ड है। सारे ऑलमोस्ट फिशेस आए हैं, विल टेल, रेड टेल, जो भी इतना जो है ये सभी रेंज में ऑलमोस्ट आया हुआ है। एंजल्स में भी बहुत सारे वेराइटीज़ हैं उसमें, दोनों कलर्स हैं। और ये देखिएगा किसिंग गोरानी में भी बहुत अच्छे साइज़ भी है उसमें, छोटा बड़ा दोनों साइज़ अवेलेबल है। और नॉर्मल गोरानी भी है अभी। और एक्सेसरीज में सारे स्टॉक्स हैं अभी फिलहाल, तो बहुत बढ़िया स्टॉक अभी आया हुआ है। तो टैंक्स वगैरह भी, टैंक्स मोल्डेड टैंक्स, देन श्रिम्प वैरायटी, फूड में फ्रीटर्स, रॉक्स, एक्सेसरीज में सभी ऑलमोस्ट अभी अवेलेबल है। और डॉग फूड में भी अभी अवेलेबल है, पेडिग्री, स्मार्ट हर्ट और सारे रेंज ऑलमोस्ट अवेलेबल है फ्रेंड्स। तो इससे रिलेटेड कुछ भी क्वेरी रहेगा आप मुझे कॉल करिएगा, मैं नंबर डाल दूँगा, ठीक है फ्रेंड्स। ओके, देन एक फ्रेंड क्लाइंट ने आज ही दिया है मुझे एक अरोwana, उसके एक्सचेंज में एक छोटा अरोwana दिया था, वो डाल रहा हूँ। ये देखिएगा, स्लाइड का थोड़ा प्रॉब्लम होना चाहिए, देखिए बहुत बड़ा साइज है, बहुत बड़ा साइज, कैटफिश नीचे रखा हुआ है।